हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मदाबाद। जैसे कि आप देख रहे हैं कि आज बहुत ख़तरनाक और तूफ़ानी बारिश हो रही है, तो मैं बारिश का व्यू आपको तब कराऊंगा जब थोड़ी बारिश स्लो हो जाएगी। अभी बारिश काफ़ी तेज़ है, तो अगर मैं मोबाइल बाहर निकालूंगा तो मोबाइल को इसमें मसला हो जाएगा। तो कुछ देर मैं आपसे मिलता हूँ इस बारिश के व्यू के मज़े के साथ। अल्लाह हाफ़िज़। और आप देख सकते हैं बारिश रात का व्यू है, तो इसलिए थोड़ा नज़र इतना नहीं आ रहा। काफ़ी तेज़ बारिश है। Try not to smile, okay? और गाइस आप देख सकते हैं ये बारिश का व्यू, एंजॉय करें। A few moments later. और गाइस मैं अभी नीचे से होके आया हूँ, तो काफ़ी बारिश हो रही थी, जिसकी वजह से मैं कैमरा ऑन नहीं कर सका। और काफ़ी बारिश में मैं बहुत भीग गया। तो घर आया तो घर आकर काफ़ी गालियाँ दिखाई। तो मैं अभी आपको यहीं पे व्यू दिखाना चाहता हूँ, बट मेरी ख्वाहिश थी कि मैं आपको नीचे से व्यू दिखाऊँ, पर यहाँ से